तो फाइनली हीरो एक्ष्री मोंच 60R को Bluetooth के साथ लाउंच कर दिया गया है जिसमें लगबग 6-7 नए अपडेट भी किये गया है तो अगर आप हीरो एक्ष्री मोंच 60R इस समें परचेस करने के सोच रहे हैं उससे पहले इस वीडियो कंप्री प्राद जरू देख रहना चाहिए कि नए एक्ष्री मोंच 60R में किया कुछ नया बदलाव किया गया है अब प्राइस के रखी गई है तो सबसे जो मेन अपडेट इसमें हुआ है अब इसमें Bluetooth connectivity दी गई है यानि कि hero connect app के जरीए इसको आप connect कर सकते हैं और आपे कई सारे आपको information मिल जागी app के जरीए हालाक इसमें turn by turn navigation नहीं दिया गया है लेकिन आपको two away alert, top all alert, driving score, geofencing, trip analysis, speed alert, live tracking ये सारी information आपको देखने को मिल जाएगी तो जीन लोगों को एक्ष्रीमों से HDR में Bluetooth connectivity चाहिए था उसको company ने Stealth 2.0 नामे से launch किया है तो इस नए model को आप ले सकते हैं इसका अगले update की बात करें इसमें नया क्रॉप्शन आपको देखने को मिल जाएगा 2.0 के जरीए जहां पे नई graphics भी दी गई है इस नए क्रॉप् इक्षन के लिए भी यहां पे दिया गया है यह भी इसमें नया आइड किया गया है इस नए क्रॉप्शन में तो इसके पांचवे update की बात करें तो इसमें आपको colored gravel भी देखने को मिल जाती है तो इसके चाटे अपडेट की बात करें तो इसके टेंक के अपर आपको Extreme Stealth का 3 दीडी में logo भी मिल जाती है तो इसके साथ में update के अगर बात करें तो प्राइज इसकी लगबग इसके standard model से 8600 यानि के 8600 रुपे तक बढ़ा दी गई है तो Hero Extreme 162R Stealth Edition 2.0 प्राइज दिल्ली में 1,29738 यानि के 1,29738 रुपे तक रखी गई है तो इस 6 से 7 नए अपडेट के साथ इसके price लगबग 8500 रुपे तक जादा बढ़ा दी गई है जो आपको Bluetooth connectivity के साथ मिलेगी यह थोड़ी से आपको standard model से महांगी मिलेगी और इस price range में आपको इससे competitive अगर भाइक की बात करें तो आपको Apache 180V मिल जाती है जो की smart X connect के साथ और इससे ज्यादा powerful engine के साथ आप वहां से आप जाके purchase सकते हैं यहां पर इस वीडियो में फ्राल इतना है उम्मीद के तो हम वीडियो इंफॉर्मेटी लोगे वीडियो को लाइक से जरू करते है चैनल पहले हैं चैनल को subscribe जरू को लिजएगा thank you friends thanks for watching